Hello everyone and welcome to the new episode once again. And today we have a very special guest with us, Rohan Pandya. Welcome, Rohan. Thank you. So, coming straight to the point, Rohan ka thoda main intro de deta hun. He is presently working with GT in Forensic Audit Department. And he is one of the person, he has also done his articleship in Forensic Audit. He is assisting various investigation authorities like SFIO and other authorities in investigating various frauds which we see now and then in the media. So a very amazing thing to look into is the forensic audit. But we don't know forensic audit, Rohan. Please guide us. What is forensic audit? Hey, kya? Because hum to audit hame ek hi pata hai, statutory audit, internal audit, jada se jada tax audit. We don't know what forensic audit is. So please guide us. Or what is the difference also between this? All the different types of audit. First of all, thank you, Hemang, for inviting me in your show. And thank you on behalf of all the CAs who recently qualified, because aap aisa initiative le rahe ho jo pura unique hai. Means which actually help the student to take the options in the right direction. So I really appreciate you for taking this initiative. थैंक यू वेरी मच. एंड लोग यार, लोगों से शेयर करो यार वीडियो. तुम व्यूज बढ़ी नहीं रहे यार, ऐसा थोड़ी नहीं चलता है यार. रात को हम ये वीडियो से वो भी रिकॉर्ड कर रहे हैं, हम भी रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो थोड़ा हमारे एफर्ट्स को रिकॉग्निशन नहीं, वो कहता है ना मंजिल मिल ही जाएंगी, थोड़ा भटक कर ही सही. गुमराह तो वो है जो घरों से निकले ही नहीं. So on this note, let's get started with this session. Yes. Coming to your voice is actually breaking. No, it's okay. You can continue. Yeah, okay. So first of all, we need to understand what is forensic audit. So if you go by core definition, then forensic audit is in-depth and detailed examination of financial record and transaction of the entity, and main crux is collection of the evidences that is used in the court of law. Means forensic audit mein apne ko opinion nahi dena hai, we have to collect the evidences that is used in the court of law. So we need to understand the difference between statutory audit and forensic audit. Of course, if you are going for statutory audit, then we are giving opinion on financial statement, whether it is materially presented, whether it is true and fair, and we give our opinion on the framework of the financial statement, whether it is in accordance with accounting standard and framework issued by the Minister of Corporate Affairs. If we found any anomalies, then we'll give our COVID qualified opinion. In forensic audit, I'll take one example. So if you want to raid one company, then if the company is doing great sales, when sales is increased year by year, and profit is also increasing. Okay, so now लेमन कैसा सोचेगा कि कंपनी बहुत ही बढ़िया कर रही है, ओके, फाइनेंशियल पोजीशन भी अच्छी दिखेगी. नाउ एज अ फॉरेंसिक ऑडिटर व्हाट वी डू, वी क्रिटिकली रीड द फाइनेंशियल स्टेटमेंट. ओके, सेल्स बढ़ रही है तो एट द सेम टाइम हम कैश फ्लो स्टेटमेंट का एनालिसिस करेंगे कि भाई ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से वो बंदा पैसा कमा पा रहा है कि नहीं कमा पा रहा है. ठीक है, अगर सेल्स आपका बढ़ रहा है, देन इट इज एविडेंट दैट ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कैश फ्लो भी अपना पॉजिटिव होना चाहिए. बट वहां पे अपने को नेगेटिव मिलेगा, देन कंपनी की पोजीशन अच्छी नहीं है. मींस कंपनी डमी सेल्स दिखा दिखा के अपने सेल्स को और फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स को बढ़ा रही है. सो ऐसे हम लोग क्रिटिकली देखेंगे. अभी स्टेट्यूटरी ऑडिट हम लोग करने जाएंगे तो व्हाट विल डू, हम लोग सेल्स इनवॉइसेस देखेंगे, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देख लेंगे, डेटर्स का कंफर्मेशन ले लेंगे और जो भी होगा. बट इन फॉरेंसिक ऑडिट हम लोग वो डेटर के भी फाइनेंशियल पोजिशन के अंदर घुसेंगे और देखेंगे कि भाई वो कंपनी की पोजिशन कैसी है. फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कंपनी को हमने 100 करोड़ का सेल किया हुआ है, ठीक है, अब वो कंपनी क्या जो डेटर है, ठीक है, उसके फाइनेंशियल रिकॉर्ड में हम लोग देखेंगे कि भाई 100 करोड़ का हमने सेल्स किया, मीन्स वो कंपनी की औकात भी होनी चाहिए इतने 100 करोड़ का परचेस करने की. हम फाइनेंशियल देख रहे हैं उनके, तो भाई उनके परचेस और सेल्स का टोटली 20 करोड़ हो रहा है. सो दिस काइंड ऑफ एनालिसिस वी डू, जैसे प्रॉफिट डिराइव करते हैं, तो समझ लो 100 करोड़ का सेल है, 40-50 करोड़ की अदर इनकम है एंड 40 करोड़ का अपना प्रॉफिट बनता है. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, भाई कंपनी की पोजीशन अच्छी है, प्रॉफिट बना रही है, बैंक को फाइनेंशियल स्टेटमेंट दे दिया, लोन दे दिया बैंक ने और इन्होंने यूटिलाइज कर लिया. हम लोग कैसे देखेंगे कि भाई वो 40 करोड़ का प्रॉफिट एक्चुअली आ कहां से रहा है,
एक्चुअली वो प्रॉफिट आ रहा है अदर इनकम से, 50 करोड़ तो उन्होंने अदर इनकम, अदर इनकम मीन्स, अदर इनकम मीन्स इंटरेस्ट ऑन लोन ग्रांटेड. इट मीन्स ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कोई प्रॉफिट बना नहीं रहे, बट जस्ट बैंक और स्टेक होल्डर को बेवकूफ बनाने के लिए वो लोग जस्ट विंडो ड्रेसिंग करके लोग करते हैं. तो दिस काइंड ऑफ एनालिसिस वी डू इन फॉरेंसिक ऑडिट. ऑब्वियसली ये फील्ड इंटरेस्टिंग है, एक्चुअली डेली नए नए ऑब्जर्वेशन आपको मिलते हैं, नई नई चीजें आपको पता चलती है, स्ट्रेस भी बहुत है. आपको कोई चीज मिलती है फिर भी इतना स्ट्रेस है, कोई चीज नहीं मिलती फिर भी इतना स्ट्रेस है कि भाई मेरे से कुछ छूट गया. तो है भी इंटरेस्टिंग, स्ट्रेसफुल भी है, बट ऑब्वियसली लोग एंजॉय भी करते हैं काम को. So every day is new for you. Every day is yes, something yes. new, and you can't say कि भाई मैंने last time ये दिखा था, मतलब as in statutory auditor वगैरह में we have a specified checklist कि भाई ये देख लो तुम्हारा काम खत्म हो गया. But in forensic audit you can't do it. You have to be and here you have to be highly professional skeptical. Means yes, exactly. क्योंकि आपको खुद को पता नहीं कि मतलब जो document आप review कर रहे हैं उसमें कुछ fraud निकल जाए. तो बहुत कॉन्शियसली देखना होता है सारी चीजें. मैं देख ही रहा हूँ, मुझे पता ही है कैसा काम कर रहा हूँ. ओके, सो नाउ हेमा भाई, जब मैंने पहला फॉरेंसिक किया था, जब फर्स्ट फॉरेंसिक किया था, तब बहुत बहुत ही डीप में चला गया था मैं. तो रात को मुझे सपने में भी दस वगैरह सब घूम रही थी. सो नाउ यू नो आई थिंक द पीपल हैव गॉट टू यू नो broad idea ke forensic audit exactly hai kya. So it's like you are going into the depth of the thing and you are finding an evidence ke jo court of law mein hum pesh kar sakte, which is you know evidence which is acceptable in court of law, if I can put it that way. So now the question arises ke ha forensic audit I got to know, but you know is it just limited to big four ya big four ke siva bhi koi firms hai jo you know they are working in this and they are doing good work. So this is one of the question which arises in the mind of the people. And the other also other question ki agar jo big four ke alawa koi firm hai and even big four, so you know how can we reach to them? Okay, jaisa ki mera background aapne diya ki maine jo articles se kiye wo bhi mid size firm se kiye hai, so yes. forensic audit ka bhi karte the. So aisa bilkul bhi nahi hai ki aapko forensic ka kaam khali big four mein hi milega. Aapko aur bhi mid size firms hai, main aapko list bhi de dunga, ye video ke link ke niche aap laga dijiye. So apne jo bhi naye qualified chartered accountants hai wo bhi apply kar sake. So yeah, obviously first priority to apne big four hi rahegi ki agar forensic mein aapko apply karna hai to pehli priority big four hi rakhiye. In case nahi hota hai then tier 2 firms ko aapko karna chahiye. Ab baat aati hai ki ye jo forensic audit ka jo work hai वो मेट्रो सिटीज में ही आपको ज्यादा आपको एक्सप्लोर करने को मिलेगा, जैसे कि सूरत है, बड़ौदा है, एंड जो अदर टायर टू सिटीज है उसमें आपको स्कोप बहुत कम मिलेगा. बहुत ही कम फर्म्स होगी जो फॉरेंसिक ऑडिट करती होगी, जैसे कि वो सबको बैंक छोटे छोटे असाइनमेंट ही मिलते हैं तो उनकी बहुत बड़ी टीम नहीं होगी. तो ऑब्वियसली ये काम आपको करना है तो यू हैव टू कम टू मेट्रो सिटीज लाइक मुंबई, अहमदाबाद है, दिल्ली है, ये सब में आपको आना पड़ेगा इसके लिए. To this firms, मतलब big fours के लिए तो I think so ज़्यादातर we use the reference वाला and the same I think so same goes with the other firms too. Yes yes, वहाँ पे भी आपको reference लगा के ही जाना पड़ेगा. Best way कि आप LinkedIn के through लोगों से connect होइए जो forensic में है. आप मुझे भी reach out कर सकते हो, मैं भी मैं आपका CV मेरे context में भी आपको forward कर दूँगा. So आपको एक तो पहले LinkedIn पे आप अपना professional network बढ़ाइए, क्योंकि वहाँ पे ही बहुत सारी vacancies आती रहती है forensic की. और क्योंकि इसमें ऐसा है कि कैंपस प्लेसमेंट में आपको ये नहीं मिलेगा कि बिग फोर आगे आपको फॉरेंसिक वैकेंसी, क्योंकि इसमें मास हायरिंग नहीं होती है. यहाँ पे उनको बहुत ही स्पेसिफिक नॉलेज चाहिए इसके लिए, तो इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी आपको अकॉर्डिंगली वैसे ही करनी पड़ेगी. ओके, सो नाउ अ क्वेश्चन कम्स कि हाँ आई एम बीइंग शॉर्टलिस्टेड बाय अ फर्म, बट वो फर्म मुझे शॉर्टलिस्ट करेगी, सो इज देयर एनी यू नो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया? जैसे कि हम सोचते हैं कि भाई हम सुनते हैं कि फॉर दिस दिस प्रोफाइल firms have only big four articles, जिसने big four articles की है या जिसका rank है ऐसा. तो is there any such criteria with respect to forensic audit? देखो criteria depend करता है कि उनको requirement कैसी है. उनको urgent hiring करना है तो फिर ऐसा है भी नहीं कि आपका forensic का background भी चाहिए. But yes of course आपने अगर forensic आपके article sheet में या तो कोई assignment ऐसा किया है तो it will be an added advantage.
बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ ऑब्वियसली बिग फोर रहेगी तो उनके क्राइटेरिया रहेगा कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट सेकंड अटेम्प्ट खाली सेफ हाउस होने चाहिए, बट अगर बाकी सब फर्म्स की बात करें तो वो लोग एक्चुअली आपका फ्रॉड का मेच्योरिटी चेक करते हैं। एज अ फ्रेशर आपको अगर हायर करेंगे तो इंटरव्यू भी आपको केस स्टडी देंगे वो लोग कि आप कैसा सोच पा रहे हो उसमें। तो क्राइटेरिया ऐसा प्री डिफाइंड नहीं है कि आपका दो अटेम्प्ट होना चाहिए, आपको रैंक होल्डर होने चाहिए। हाँ बिग फोर में थोड़ा क्राइटेरिया है, ये सीए पास आउट का है, थोड़ा वो थोड़ा देखना पड़ेगा। बट अगर आप इंटरव्यू तक पहुंच गए एक बार, देन आपको जस्ट आपका कैलिबर दिखाना है टेक्निकल स्किल्स के थ्रू। ओके, सो आई कैन समराइज इट दैट वे कि देयर इज नो सच यू नो सेड क्राइटेरिया कि यही चाहिए. इट डिपेंड्स ऑन देयर डिमांड एंड आल्सो उनका आपका प्रोफाइल सी किस तरह से, कि मैं कोई ऐसी चीज जो उनको पसंद आए कि आपने इस इंडस्ट्री में काम किया है, सो दे में कंसीडर दिस टू. सो नाउ इफ यू से कि हाँ फोरेंसिक ऑडिट क्या है पता चल गया, हाउ टू अप्लाई आल्सो आई गुड टू नो एंड आई हैव गॉट एन इंटरव्यू कॉल, सो व्हाट इज टू बी डन नाउ. आप क्या इंटरव्यू टिप्स देंगे किसी बंदे को कि ये बिल्कुल प्रिपेयर करो या ये चीजें ध्यान रखो, सो व्हाट्स योर यू नो ओपिनियन फॉर द सेम. यस यस बिल्कुल बिल्कुल। सो मैंने पहले भी बोला कि वो टेक्निकल इंटरव्यू में आपका ये फ्रॉड का मैच्योरिटी चेक करेंगे कि आप कितना डीप में सोच सकते हो। फॉर एग्जांपल वो लोग आपको केस स्टडीज देंगे, ठीक है। केस स्टडी इन द सेंस कि एज अ सीएफओ समझ लो कोई कंपनी का, आप मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी का सीएफओ, और आपको फ्रॉड करना है, आपको 100 करोड़ रुपए सिस्टम से बाहर निकलना है और किसी को किसी की हेल्प के बिना, आपको अकेले को ये काम करना है, तो आप कैसे करोगे। तो एक केस स्टडी हुई है, ठीक है। फिर आपको ऐसा कोई केस स्टडी दे देंगे कि कोई कंपनी पे एलिगेशन लगा है घोस्ट एम्प्लॉयज। घोस्ट एम्प्लॉय मीन्स एम्प्लॉय नेवर एग्जिस्टेड, इट इज एग्जिस्टेड ओनली ऑन द पेपर। तो उसको आप कैसे फाइंड करोगे, ठीक है। देन आपको दे देंगे कि आपको फिक्टिशियस रेवेन्यू पकड़ना है, तो उसके लिए आप कौन कौन से प्रोसीजर अप्लाई करोगे, ठीक है। सो ऐसी कोई केस, हाँ डेफिनेटली हम इतने एज अ फ्रेशर रहेंगे तो आपको इतना भी नहीं पता होगा कि मेरे को सब सारा चीज का आंसर आ जाए, बट ठीक है, आपको कॉमन सेंस से सबका जवाब देना है। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं हो जाना कि मतलब ब्लैंक हो गए पूरे, तो कुछ पता ही नहीं और आपने ऐसे आंसर दे दिया जैसे मैं नॉर्मल ऑडिट कर रहा हूँ। यू हैव टू शो योर योर कैपेबिलिटी, मीन्स कि आप कर सकते हो ये चीज। एक्यूरेट आंसर की वो लोग भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखते फ्रेशर से, बट आप हाँ कितना जी सोच सकते हो इसमें वो इम्पोर्टेंट है। सेकंड पार्ट कि आप अगर फॉरेंसिक के लिए इंटरव्यू के लिए अपियर हो रहे हो तो आपको डेफिनेटली जो पब्लिक डोमेन में केसेस है, जैसे आईएलएफएस केस हो गया, डीएनएफएल केस हो गया, अपना गीतांजलि का केस हो गया, तो जो भी बड़े बड़े केसेस है उसके मॉडस ऑपरेंडी को आप जरूर से देख लें, क्योंकि वो लोग भी पूछते हैं कि डीएचएफएल केस में क्या हुआ, आईएलएफएस केस में क्या हुआ। तो वो ओके सब के लिए भी आपको प्रिपेयर पूरा तरह से रहना पड़ेगा। तो पब्लिक ओके डोमेन में सो जो है वो पूरा ही आपको थरली रीड कर लेना है। सो दे मे आस्क यू के आप ये केस एक्सप्लेन करो, जैसे कि ये डीएचएफएल का है या कोई भी केस, दे मे आस्क यू टू एक्सप्लेन द सेम केस टू यू नो गेट द अंडरस्टैंडिंग, बिकॉज अल्टीमेटली करेक्ट व्हाट आई करेक्ट थिंक इज दे वांट टू नो के हाउ मच यू आर इंटरेस्टेड इन फॉरेंसिक ऑडिट फील्ड. जब आपने ये सब करेक्ट रिसर्च करेक्ट किया है तो डेट डेट गिव्स देम आइडिया कि हाँ भाई ये बंदा इंटरेस्टेड तो है. नाउ ओनली थिंग यस इज यस कि जो है द वर्ड यू यूज्ड इज फ्रॉड मैच्योरिटी, वो फ्रॉड मैच्योरिटी एक कैंडिडेट में है या नहीं, दैट इज ओनली थिंग व्हिच दे हैव टू लुक अप. सो या करेक्ट करेक्ट इफ आई समराइज इट इन अ वे कि भाई आप जितने भी फ्रॉड्स हुए वो देखिए एंड यूज योर कॉमन सेंस, इट्स जस्ट लाइक दैट, देयर इज नथिंग कि ये यस जैसे कि यस अगर टेक्स्ट वगैरह का इंटरव्यू होता तो यू हैव टू गो रीड ऑल द टेक्स्ट का सेक्शन, बट हियर यू जस्ट नीड बिल्कुल दिस माइंड विच शुड बी रेशनल माइंड इफ आई यूज द इकोनॉमिक्स लैंग्वेज. यस यस आपका कॉमन सेंस अगर काम कर रहा है तो फॉरेंसिक में बहुत सब सर्वाइव कर सकते हो आराम से। ओके और दैट्स आपको क्या ट्रू. लगता है कि हम सब ये कुछ एक्स्ट्रा खाली कॉमन सेंस यूज करके पूरा फॉरेंसिक हो सकते हैं? ओके सो इट्स जस्ट ए गेम ऑफ द यू नो कॉमन सेंस आई वुड से. सो या सो आल्सो आई वांटेड टू आस्क कि भाई हाउ योर डे टू डे लुक, मतलब आपका रेगुलर डे कैसा लगता है कि यू नो, क्योंकि ज्यादातर जब हम देखते हैं यू नो पीपल इन अदर ऑडिट्स तो दे आर लाइक के आफ्टर सम पीरियड ऑफ टाइम दे फील के यार अभी तो इट्स मोनोटोनस वर्क आई वुड से, कि भाई ये तो यही चेकलिस्ट है, यही देखना है, यही करना है. सो हाउ योर रेगुलर डे लुक्स लाइक. डेफिनेटली सी इसमें है ना कोई भी एक प्री फिक्स्ड कोई चेकलिस्ट नहीं होती कि आपको बस ये 5 चीज चेक करनी है, आपका काम हो गया, आपने बस ओपिनियन दे दिया, काम खत्म। यहाँ पे एवरी डे कुछ ना कुछ चीजें आपके सामने आती है। इवन हम लोग किसी के व्हाट्सएप चैट भी चेक करते हैं कि वो कंपनी के डायरेक्टर ने व्हाट्सएप चैट क्या की, उनके ईमेल्स हम लोग थरली चेक करते हैं, उसने किसी से क्या क्या बात की वो मैटर के रिलेटेड, वो सब चीजें करते हैं। बैंक स्टेटमेंट के एनालिसिस करते हैं, बैंक बुक का एनालिसिस करते हैं, पूरा फाइनेंशियल
ट्रांजेक्शन्स का पूरा स्क्रूटिनी कर लेते हैं, डॉक्यूमेंटेशन को पूरा देख लेते हैं भाई, और सिग्नेचर भी एक चेक करते हैं कि एक बंदे की सिग्नेचर, ओके हेमंत भाई सिग्नेचर कर रहे हैं तो हेमंत भाई की सिग्नेचर पांचों डॉक्यूमेंट में सिग्नेचर है कि नहीं। जैसे मैंने एक फॉरेंसिक केस किया था, तो एक ओवरसीज बायर के परचेस ऑर्डर थे, तो एक ही पर्सन की पांच पांच अलग अलग डिफरेंट सिग्नेचर आई हुई। इससे क्या प्रूव हुआ कि ये परचेस ऑर्डर बाहर से नहीं आया, परचेस ऑर्डर यहाँ से ही बनाया हुआ। यस ऐसी सारी चीजें हमको करनी पड़ती है। ओके। सो नाउ यू आर यू नो मतलब ये आप जैसे बता रहे हो आपने ये देखा ये देखा। सो आई एम यू नो इफ आई मे आस्क कि कोई ऐसा केस यू नो इफ यू कैन शेयर अ केस स्टडी विद द पीपल आउट हियर कि भाई ऐसा कोई केस स्टडी हम आप बता सके वन ऑफ योर यू नो व्हिच यू हैव कोट तो इट विल बी ग्रेट। मतलब इनको भी यू नो पीपल विल गेट अ आइडिया कि हाँ भाई इस तरह से करते हैं इस तरह से करते हैं। बट फॉर दैट पीपल आप लोगों को ये वीडियो पूरे से देखना है बिकॉज ये आई थिंक सो वी विल कीप इट फॉर सेकंड पार्ट ऑफ द वीडियो बिकॉज ऑलरेडी द वीडियो ड्यूरेशन इज गुड इनफ। तो अगर जो आपको ये चाहिए तो सेकंड वीडियो हम लोग रिकॉर्ड करेंगे। क्या बोलते हैं रोहन सर इफ आई मे आस्क फॉर योर टाइम वंस अगेन। बिल्कुल बिल्कुल करेंगे। हाँ बट इसके लिए फिर आप लोगों का सपोर्ट चाहिए कि वीडियो सबसे ज्यादा शेयर किया जाए। बट बिफोर गोइंग टू दैट इज देर एनीथिंग यू वॉन्ट टू यू नो टेल टू अवर पीपल जो अभी सी ए फाइनल हुए हैं यू नो दे आर गोइंग टू बिकम अ पार्ट ऑफ अस द चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। तो इफ यू वॉन्ट टू गिव एनी सम यू नो एडवाइस और टिप एनीथिंग टू देम। So basically, first of all, I would like to congratulate all of them for clearing the first course of India. And second thing कि ये जो पास होने के बाद का जो पीरियड है ना, वो एक हम लोग लाइफ में फर्स्ट टाइम हम डिसीजन मेक करते हैं कोई भी कि हम लोग कौन सी फील्ड में जाए। बहुत सारी फील्ड्स है, जैसे फॉरेंसिक ऑडिट हो गई, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी हो गई, अपना इंसॉल्वेंसी हो गया, मतलब बहुत सारी फील्ड्स है। यू गाइस हैव लॉट ऑफ ऑप्शन। सो जस्ट ऐसा है कि आप डिसीजन करने में बहुत जल्दी ना करें, तो सारी चीज को पहले समझ ले। आपके पास इनफ टाइम है, क्योंकि आप अगर कोई भी डिसीजन अभी लेते हो उसके उसके ऊपर आपकी लाइफ पूरी डिपेंडेंट होती है। जैसे मुझे पहले से पता था कि मुझे फॉरेंसिक में आगे बढ़ना है, मैंने आर्टिकल से नहीं फॉरेंसिक किया, मुझे आगे भी फॉरेंसिक करना है, तो मैं वही लाइन में रहा। ठीक है, तो हाँ ऑब्वियसली आर्टिकल शीट में अभी जैसे मैंने बताया कि टायर टू सिटीज के लोग होते हैं, उसमें ज्यादातर काम डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स में, तो नॉर्मल वो टैक्स ऑडिट किया होगा। तो उन लोग के लिए डिसीजन करना कि मुझे कौन सी फील्ड में जाना है, उनको लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है। जैसे आर्टिकल से करो, बी फोर से किया तो इजी रहता है सब्जेक्ट, क्योंकि उनको पता रहता है कि कौन कौन सी फील्ड अवेलेबल है। बट जैसे टायर टू सिटीज के लोग हैं, उनको इतने अवेयरनेस नहीं होती है कि कौन कौन सी फील्ड अवेलेबल है। तो यू गाइज नीड टू जस्ट सिट डाउन एंड पूरा सोचिए कि आपका इंटरेस्ट कौन कौन सी चीज में। आप वीडियोज देखिए, आप थोड़ा रिसर्च कीजिए, बहुत सारी फील्ड है। ठीक है, तो बस वही कहूंगा कि बहुत जल्दबाजी ना करे कोई डिसीजन में। यस एग्जैक्टली। और सभी नॉन ट्रेडिशनल के लिए तो हम वीडियोस लेके आ रहे हैं तो भाई लोगों से शेयर करो यार। ठीक नहीं नहीं बहुत अच्छा इनिशिएटिव है है हेमंत भाई आपका, क्योंकि ट्रेडिशनल फील्ड तो ठीक है, सब अवेयर है कि भाई इनडायरेक्ट टैक्स में चले गए, डायरेक्ट टैक्स में चले गए, बट दिस इज समथिंग दैट एवरीवन शुड नो कि भाई क्या-क्या फील्ड अवेलेबल है। बट एग्जैक्टली दैट्स मतलब एटलीस्ट पता तो चले कि भाई क्या है एग्जैक्टली। मेनू यस पता यस चलेगा तो फिर आप यू नो यू विल सिलेक्ट द आइटम्स। अगर मेनू ही आपका इतना लिमिटेड है तो फिर यू विल रिग्रेट कि भाई ये तो पता ही नहीं था हमें। ओके सो यू नो रोहन सी यू देन फॉर द टिल द नेक्स्ट वीडियो। बट नेक्स्ट वीडियो आएगा या नहीं दैट विल डिपेंड ऑन दिस पीपल कि भाई तुम कितना व्यूज लेके आते हो इस वीडियो के लिए। एंड यू नो इट हैज बीन अ वेरी अमेजिंग कन्वर्सेशन। आई वांट टू कंटिन्यू इट। सो प्लीज अच्छे से व्यू लाओ तो ये कन्वर्सेशन हम कंटिन्यू कर सके। एंड टिल देन वी हैव अ सिग्नेचर स्टाइल ऑफ सेइंग बाय टू द पीपल। वी डू द एंजॉय साइन व्हिच वी हैव। सो बिकॉज़ इट्स लाइक कि सीए कर लिया अभी तो लाइफ एंजॉय करना ही आपको। सो इट्स 3 2 1 एंड एंजॉय। Enjoy. Bye थैंक bye. थैंक थैंक यू बाय।